नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। मैं विकास प्रजापति। मैं आज आपको बताने वाला हूं, अगर आप YouTube पर वीडियो बनाते हैं तो आपको अच्छी फ़ोटो और लोगो PNG की ज़रूरत वीडियो एडिटिंग और थंबनेल के लिए ज़रूर पड़ती होगी, लेकिन इसे कहां से और कैसे डाउनलोड करें, आज हम बताएंगे आपको 3 बेहतरीन तरीके जिसकी मदद से आप हाई क्वालिटी फ़ोटो और लोगो PNG फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि लास्ट वाला तरीका सबसे बढ़िया है। तो चलिए जानते हैं पूरी जानकारी डिटेल में। पहला, गूगल सर्च। लोगो PNG डाउनलोड करने के लिए सबसे आसान तरीका, अगर आपको बिना बैकग्राउंड और ट्रांसपेरेंट लोगो PNG चाहिए तो गूगल सर्च सबसे आसान और फ्री तरीका है। गूगल सर्च से लोगो PNG डाउनलोड करने का सही तरीका। इसके लिए आपको गूगल क्रोम या किसी भी ब्राउज़र में जाना है। सर्च बार में अपना टॉपिक लिखना है। फॉर एग्जांपल यूट्यूब लोगो PNG ट्रांसपेरेंट। इमेज सेक्शन में जाना है, फ़ोटो सेलेक्ट करना है। अगर लोगो PNG के पीछे जालीदार डिज़ाइन है तो लोगो ट्रांसपेरेंट है, उस पर लॉन्ग प्रेस करना है। डाउनलोड इमेज पर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपकी फ़ोटो गैलरी में सेव हो जाएगी। आप देख सकते हैं फ़ोटो डाउनलोड हो चुकी है। दूसरा, इंस्टाग्राम पेज। हाई क्वालिटी और ट्रेंडिंग फ़ोटो के लिए सबसे बेस्ट तरीका है। अगर आपको यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए हाई क्वालिटी और ट्रेंडिंग फ़ोटो की ज़रूरत है तो ये बेस्ट तरीका हो सकता है। इंस्टाग्राम से हाई क्वालिटी और ट्रेंडिंग फ़ोटो डाउनलोड करने का सही तरीका। इसके लिए आपको इंस्टाग्राम खोलना है। सर्च बार में अपना टॉपिक लिखना है। फॉर एग्जांपल नेचुरल फ़ोटोग्राफी। सर्च हो रहा है। किसी अच्छे पेज को सिलेक्ट करना है, प्रोफाइल खोलना है। जिस फ़ोटो को आपको डाउनलोड करना है इसका स्क्रीनशॉट लें या किसी इंस्टा डाउनलोडर वेबसाइट से डाउनलोड करें। तीसरा और सबसे बेहतरीन तरीका, पिंटरेस्ट ऐप। फ़ोटो और लोगो PNG दोनों के लिए बेस्ट। पिंटरेस्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां लाखों हाई क्वालिटी इमेज और लोगो आसानी से उपलब्ध होते हैं। पिंटरेस्ट से फ़ोटो डाउनलोड करने का सही तरीका। इसके लिए आपको पिंटरेस्ट ऐप डाउनलोड करना है, ओपन करना है। सर्च बार में जाना है, अपना टॉपिक लिखना है। फॉर एग्जांपल यूट्यूब थंबनेल बैकग्राउंड। सर्च का हो रहा है। फ़ोटो सिलेक्ट करना है। 3 डॉट पर क्लिक करके डाउनलोड इमेज सिलेक्ट करें। इसके बाद आपकी फ़ोटो गैलरी में डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थे 3 बेहतरीन तरीके जिसकी मदद से आप हाई क्वालिटी फ़ोटो और लोगो PNG डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।